myself Jail Singh, lecturer of physics, government girl, senior secondary school Sadak, district Faridkot. Mera ajj da topic hai moment of inertia. According to Newton's first law of motion, every body continues in its state of rest or uniform linear motion unless some external force acts on it to change that state. This inability of a body to change its state of rest or uniform linear motion by itself is known as inertia. ਭਾਵ ਕੋਈ ਬਾਡੀ ਜੋ ਰੈਸਟ 'ਤੇ ਹੈ ਜਾਂ ਸਟੇਟ ਲਾਈਨ 'ਚ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਮੋਸ਼ਨ 'ਚ ਹੈ, ਉਹ ਇਹ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ, ਇਹ ਸਟੇਟ ਹੈ ਜੋ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ, ਉਸਦੀ ਇਸਦੀ ਅਸਮਰੱਥਾ ਨੂੰ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਇਨਰਸ਼ੀਆ। ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਇਨ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਮੋਸ਼ਨ, ਇਹ ਬਾਡੀ ਰੋਟੇਟਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਐਨ ਐਕਸਿਸ ਇਜ ਅਨਏਬਲ ਟੂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਏ ਚੇਂਜ ਬਾਈ ਇਟ ਸੈਲਫ ਐਂਡ ਦਿਸ ਇਨ ਇਨਰਟਨੈਸ ਔਰ ਦਿਸ ਇਨ ਐਬਿਲਿਟੀ ਇਜ ਕਾਲਡ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਔਰ ਮੋਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ। ਕਿਸੇ ਬਾਡੀ ਦੀ ਮੋਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇਨ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਸ਼ਨ ਐਂਡ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਮੋਸ਼ਨ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟਰਮ ਹੈ ਵੈਲੋਸਿਟੀ, ਇਹਦੇ ਐਨਾਲੋਗ ਟਰਮ ਹੈ। ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਐਂਗੂਲਰ ਸਪੀਡ ਡਿਨੋਟਡ ਬਾਈ ਓਮੇਗਾ। ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਸ਼ਨ 'ਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਟਰਮ ਹੈ ਐਕਸਲੇਸ਼ਨ ਡਿਨੋਟਡ ਬਾਈ ਸਮਾਲ ਏ, ਅਤੇ ਐਨਾਲੋਗ ਟਰਮ ਇਨ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਮੋਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਅਲਫਾ ਐਂਗੂਲਰ ਐਕਸਲੇਸ਼ਨ। ਐਂਡ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਬਿਟਵੀਨ ਲੀਨੀਅਰ ਐਕਸਲੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਐਂਗੂਲਰ ਐਕਸਲੇਸ਼ਨ ਇਜ ਏ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆਰ ਅਲਫਾ। ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਬਾਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਐਕਸਲੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਦੈਨ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਅਪਲਾਈ ਸਮ ਫੋਰਸ, ਫੋਰਸ ਐਫ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਐਮ ਏ। ਫਰੋਮ ਦਿਸ ਏ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਐਫ ਡਿਵਾਈਡ ਬਾਈ ਐਮ। ਇਟ ਇਜ਼ ਕਲੀਅਰ ਫਰੋਮ ਦਿਸ ਦੈਟ ਇਫ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦਾ ਮਾਸ ਦੈਨ ਸਮਾਲਰ ਵਿਲ ਬੀ ਐਕਸਲੇਸ਼ਨ। ਭਾਵ ਕਿਸੇ ਬਾਡੀ ਦਾ ਮਾਸ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਊਗਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਫੋਰਸ ਅਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ, ਉਹਦੀ ਐਕਸਲੇਸ਼ਨ ਉਨੀ ਘੱਟ ਹੋਊਗੀ, ਭਾਵ ਰੇਟ ਆਫ ਚੇਂਜ ਆਫ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇਗਾ, ਭਾਵ ਉਹ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਉਸ ਬਾਡੀ ਦਾ ਮਾਸ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਚੇਂਜ ਹੋਊਗੀ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਬਾਡੀ ਦਾ ਐਂਗੂਲਰ ਐਕਸਲੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਦੈਨ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਅਪਲਾਈ ਸਮ ਟੋਰਕ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਗਨੀਟਿਊਡ ਆਫ ਟੋਰਕ ਟੋ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆਰ ਇੰਟੂ ਐਫ ਐਂਡ ਐਫ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਐਮ ਏ, ਦੇਅਰ ਫੋਰ ਆਰ ਇੰਟੂ ਐਮ ਏ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲਿਖ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ ਐਂਗੂਲਰ ਐਕਸਲੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਲੀਨੀਅਰ ਐਕਸਲੇਸ਼ਨ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਏ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਆਰ ਅਲਫਾ। ਅਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਏ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਪੁੱਟ ਕਰੀਏ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦਾ ਆਰ ਇੰਟੂ ਐਮ ਇੰਟੂ ਆਰ ਇੰਟੂ ਅਲਫਾ ਔਰ ਐਮ ਆਰ ਸਕੇਅਰ ਇੰਟੂ ਅਲਫਾ। ਅਤੇ ਫਰੋਮ ਦਿਸ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅਲਫਾ ਇਕੁਅਲ ਟੂ ਐਫ ਡਿਵਾਈਡਡ ਬਾਈ ਐਮ ਆਰ ਸਕੇਅਰ। ਦੇਅਰ ਫੋਰ ਦ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਐਮ ਆਰ ਸਕੇਅਰ ਪਲੇਜ਼ ਸੇਮ ਰੋਲ ਇਨ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਮੋਸ਼ਨ ਐਜ ਦਾ ਮਾਸ ਡਜ਼ ਇਨ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਸ਼ਨ ਐਂਡ ਦਿਸ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ। ਦੇਅਰ ਫੋਰ ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਪਲੇਜ਼ ਸੇਮ ਰੋਲ ਇਨ ਰੋਟੇਸ਼ਨ ਮੋਸ਼ਨ ਐਜ ਦਾ ਮਾਸ ਡਜ਼ ਇਨ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਸ਼ਨ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਸੀ ਸਾਡੀ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਇਹ ਪਾਰਟੀਕਲ ਜੇ ਸਮਾਲ ਪਾਰਟੀਕਲ ਰੋਟੇਟਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਐਨ ਐਕਸਿਸ, ਇਹ ਕੀ ਸੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਆਫ ਦਾ ਪਾਰਟੀਕਲ ਹੈਵਿੰਗ ਮਾਸ ਐਮ। ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਫਾਈਂਡ ਆਊਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿਸੇ ਰਿਜਿਡ ਬਾਡੀ ਦੀ, ਇਹ ਰਿਜਿਡ ਬਾਡੀ ਕੰਸਿਸਟਿੰਗ ਆਫ ਵੈਰੀ ਲਾਰਜ ਨੰਬਰ ਆਫ ਪਾਰਟੀਕਲ, ਉਹਦੀ ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਦੀ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਲੈਟ ਵੀ ਕੰਸੀਡਰ ਏ ਰਿਜਿਡ ਬਾਡੀ ਰੋਟੇਟਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਐਨ ਐਕਸਿਸ, ਲੈਟ ਐਮ ਵਨ ਕੋਮਾ ਐਮ ਟੂ ਕੋਮਾ ਐਮ ਥ੍ਰੀ ਐਂਡ ਸੋ ਔਨ ਐਮ ਐਨ ਆਰ ਦਾ ਮਾਸਿਸ ਆਫ ਦਾ ਕੰਸਟੀਟਿਊਂਟ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਆਫ ਦਾ ਬਾਡੀ ਐਂਡ ਆਰ ਵਨ ਕੋਮਾ ਆਰ ਟੂ ਕੋਮਾ ਆਰ ਥ੍ਰੀ ਐਂਡ ਸੋ ਔਨ ਆਰ ਐਨ ਬੀ ਦੇ ਰਿਸਪੈਕਟਿਵ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਡਿਸਟੈਂਸਿਸ ਫਰੋਮ ਦਾ ਐਕਸਿਸ ਆਫ ਰੋਟੇਸ਼ਨ। ਦੈਨ ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਆਫ ਦਾ ਬਾਡੀ ਇਜ਼ ਗਿਵਨ ਬਾਈ ਆਈ ਐਕਸ ਐਕਸ। ਆਈ ਐਕਸ ਐਕਸ ਇਹ ਕੀ ਹੈ, ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਆਫ ਦਾ ਬਾਡੀ ਅਬਾਊਟ ਐਕਸ ਐਕਸ ਐਕਸ, ਐਮ ਵਨ ਆਰ ਵਨ ਸਕੇਅਰ ਪਲੱਸ ਐਮ ਟੂ ਆਰ ਟੂ ਸਕੇਅਰ ਪਲੱਸ
एंड सो ऑन एम एन आर एन स्केयर इतने एम वन आर वन स्केयर की है उस पार्टिकल की मोमेंट ऑफ इनर्शी जिसका मास एम वन है एम टू आर टू स्केयर की है उस पार्टिकल की मोमेंट ऑफ इनर्शी है जिसका मास एम टू है तो उसकी रिस्पेक्टिव परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर टू है एंड सो ऑन वी कैन ऑल्सो राइट आई एक्स एक्स दैट मोमेंट ऑफ इनर्शी ऑफ द बॉडी इक्वल टू समेशन आई इक्वल टू एन आई इक्वल टू वन टू एन एम आई आर आई स्क्वायर देयरफॉर मोमेंट ऑफ इनर्शी ऑफ ए बॉडी इज इक्वल टू सम ऑफ द प्रोडक्ट ऑफ द मासेस ऑफ द कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स एंड स्क्वायर ऑफ देयर परपेंडिकुलर डिस्टेंसेस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन तो ये असं गल कर रहे थे मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे हूँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया के यूनिट एंड डिमेंशन फार्मूला बारे जानते हैं असं जिमें असं पहले देखिए कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया इक्वल टू एम आर स्केयर मास इंटू स्केयर ऑफ द डिस्टेंस देयरफॉर एस यूनिट ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज किलोग्राम मीटर स्केयर बिकॉज एस यूनिट ऑफ मास इज किलोग्राम एस यूनिट ऑफ डिस्टेंस इज मीटर एस यूनिट ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज किलोग्राम मीटर स्केयर सीजीएस यूनिट ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज ग्राम सेंटीमीटर स्केयर एंड डायमेंशनल फार्मूला फॉर द मोमेंट ऑफ इनर्शिया एम वन एल टू टी जीरो साढ़े को मोमेंट ऑफ इनर्शिया के रिलेटेड एक अनदर टर्म है रेडियस ऑफ जायरेशन रेडियस ऑफ जायरेशन इज डिफाइंड एज द डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन एट विच इफ होल मास ऑफ द बॉडी वर सपोज टू बी कंसनट्रेटेड हूज मोमेंट ऑफ इनर्शिया वुड बी इक्वल टू द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द बॉडी अबाउट द एक्सिस ऑफ रोटेशन लेट इट इज डिनोटेड बाई के इफ कैपिटल एम इज मास ऑफ द बॉडी देन मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द बॉडी इज आई एक्स एक्स इक्वल टू एम के स्क्वायर बट आई एक्स एक्स इक्वल टू एम वन आर वन स्क्वायर प्लस एम टू आर टू स्क्वायर प्लस एंड सो ऑन प्लस एम एन आर एन स्क्वायर देयरफॉर वी कैन राइट प्लस एंड सो ऑन प्लस एम एन आर एन स्क्वायर देयरफॉर वी कैन राइट एम के स्क्वायर इक्वल टू एम वन आर वन स्क्वायर प्लस एम टू आर टू स्क्वायर प्लस एंड सो ऑन प्लस एम एन आर एन स्क्वायर फ्रॉम दिस कैपिटल के इक्वल टू एम वन आर वन स्क्वायर प्लस एम टू आर टू स्क्वायर प्लस एंड सो ऑन प्लस एम एन आर एन स्क्वायर डिवाइड बाई कैपिटल एम होल स्क्वायर रूट जी असं ये मनीए कि रिजिड बॉडी सारे आइडेंटिकल पार्टिकल तो बनी है यानी कि वो जिन्हें भी पार्टिकल है सारे आइडेंटिकल है सब का मास सेम है दैट इफ एम वन इक्वल टू एम टू इक्वल टू एंड सो ऑन इक्वल टू एम एन इक्वल टू स्मॉल एन दैन टोटल मास ऑफ द बॉडी इक्वल टू स्मॉल एन इन टू स्मॉल एन वेर स्मॉल एन इज नंबर ऑफ पार्टिकल इन द बॉडी पुटिंग दीज वैल्यूज इन दिस रिलेशन वी गैट कैपिटल के इक्वल टू एम आर वन स्केयर प्लस एम आर टू स्केयर प्लस एंड सो ऑन प्लस एम आर एन स्केयर डिवाइड बाई एम एन टेकिंग स्मॉल एम कॉमन ब्रैकेट आर वन स्केयर प्लस आर टू स्केयर प्लस एंड सो ऑन प्लस आर एन स्केयर ब्रैकेट क्लोज डिवाइड बाई एम एन होल स्केयर रूट कैंसलिंग एम विद दिस एम वी गेट कैपिटल के इक्वल टू आर वन स्केयर प्लस आर टू स्केयर प्लस एंड सो ऑन प्लस आर एन स्केयर डिवाइड बाई स्मॉल एन होल स्केयर रूट देयरफॉर रेडियस ऑफ जायरेशन कैन ऑल्सो बी डिफाइंड एज मेन स्केयर डिस्टेंस ऑफ द पार्टिकल्स ऑफ द बॉडी फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन फैक्टर्स ऑन विच मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड किसी भी बॉडी की मोमेंट ऑफ इनर्शिया फिक्स क्वान्टिटी नहीं है ये चेंज होंगी रहती है वी डिस्कस द फैक्टर्स ऑन विच मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड्स मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ए बॉडी रोटेटिंग अबाउट एन एक्सिस डिपेंड्स ऑन नंबर वन मास ऑफ द बॉडी नंबर दो शेप ऑफ द
बॉडी एंड साइज ऑफ द बॉडी, जेकर बॉडी का मास चेंज हो जाए तो भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज हो जाएगी, जेकर बॉडी की शेप चेंज हो जाए जां साइज चेंज हो जाए भावें मास सेम रहे पर उसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज हो जाएगी। थर्ड पॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन मास इन द बॉडी, भावें मास भी सेम रहे तो भावें शेप भी सेम रहे पर जेकर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास चेंज होगी दैन मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज हो जाएगी। फोर्थ पोजिशन एंड ओरिएंटेशन ऑफ द एक्सिस ऑफ रोटेशन, जेकर मास भी सेम रहा शेप भी सेम रहती है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास भी सेम है पर एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो पोजिशन चेंज होगी दैन मोमेंट ऑफ इनर्शिया की है चेंज हो जाएगी। हुण साढ़े कोल कुछ रेगुलर शेप की बॉडी है जिन्हें मोमेंट ऑफ इनर्शिया सानू पता है। सब तो पहला थिन रिंग, उसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया जेकर उसकी एक्सिस ऑफ रोटेशन है सेंटर जो पास करे परपेंडिकुलर टू प्लेन वो होंगी है एम आर स्क्वायर। थिन हूप ऑफ रेडियस आर एंड विर्थ डबल्यू, हूप जिहदा रेडियस आर होवे विर्थ डबल्यू होवे ते उहदी जिहड़ी एक्सिस ऑफ रोटेशन थ्रू सेंट्रल डायमीटर होवे तो उहदी मोमेंट ऑफ इनर्शिया की होंगी है हाफ एम आर स्क्वायर प्लस वन बाय ट्वेल्व एम डबल्यू स्क्वायर। जेकर उहदी विर्थ नगरीदी वाली समाल होवे जां जिहनूं थिन रिंग बन जूगा तो उहदा आह फैक्टर है जिहड़ा कैंसल हो जूगा तो यदि मोमेंट ऑफ इनर्शिया किहदे इक्वल होगी हाफ एम आर स्क्वायर के इक्वल होगी। जेकर असीं गल करिए सॉलिड सिलेंडर की तो उहदी मोमेंट ऑफ इनर्शिया हाफ एम आर स्क्वायर। जेकर सॉलिड सिलेंडर की थिकनेस घट जाए तो वह डिस्क होंदी है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया की है सेम इन्नी ही होगी। जेकर साढ़े कोल हॉलो सिलेंडर है जिहदा इनर रेडियस वक्र है तो आउटर रेडियस वक्र है तो उहदी मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगी हाफ एम ब्रैकेट के आर वन स्क्वायर प्लस आर टू स्क्वायर। हाँ जेकर आर वन तो आर टू अप्रोक्स इक्वल है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कि बराबर आ जूगी एम आर स्क्वायर के बराबर ही आ जूगी। तो जेकर साढ़े कोल सॉलिड स्फीयर है वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया की टू बाई फाइव एम आर स्क्वायर। जेकर साढ़े कोल थिन रॉड है जिहदी लेंथ एल है एक्स रोटेशन सेंटर चो पास करती है परपेंडिकुलर टू इस लेंथ दैन मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगी हाफ ना मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगी वन बाय ट्वेल्व एम एल स्क्वायर। तो जेकर थिन रॉड के वन एंड चो पास करे एक्स रोटेशन परपेंडिकुलर टू इस लेंथ तो वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगी वन बाय थ्री एम एल स्क्वायर। तो जे रेक्टेंगुलर प्लेट है वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बराबर होगी वन बाय ट्वेल्व एम ब्रैकट के एल स्केयर प्लस डबल्यू स्केयर जिथे डबल्यू साढ़े की कोल की है विड्थ ऑफ द प्लेट तो एल की है लेंथ ऑफ द प्लेट। कुछ होर एक्स दे अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता करने साढ़े कोल थ्योरम्स है। पहली थ्योरम है थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्स तो दूसरी थ्योरम है थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्स। थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्स जी थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्स है यह सिर्फ प्लेनर बॉडी पर लगती है भाव ओ बॉडी जिहदी थिकनेस उहदी बाकी डिमेंशन तो बहुत घट है। इट स्टेट दैट मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ए प्लेन लैमिना अबाउट एन एक्सिस परपेंडिकुलर टू प्लेन इज इक्वल टू द सम ऑफ द मोमेंट्स ऑफ इनर्शिया ऑफ द लैमिना अबाउट एनी टू म्यूचुअली परपेंडिकुलर एक्सिस इन द प्लेन एंड इंटरसेक्टिंग ईच अदर एट पॉइंट वेयर द परपेंडिकुलर एक्सिस पास थ्रू इट। देयरफोर मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द प्लेन लैमिना अबाउट जेड एक्सिस कैन बी रिटन एज आई जेड इक्वल टू आई एक्स प्लस आई वाई। थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस नूं जे प्रूव करना होवे तां असीं कंसीडर करदे हां प्लेन लैमिना इन एक्स वाई प्लेन दैन जेड एक्सिस विल बी परपेंडिकुलर टू द लैमिना लैट पॉइंट पी इज इन द लैमिना ये कोऑर्डिनेट एक्स वन वाई वन है ए पार्टिकल ऑफ मास एम वन इज एट पॉइंट पी नो डिस्टेंस ऑफ पॉइंट पी फ्रॉम ओ इज ओ पी देयर फोर ओ पी स्केयर इक्वल टू एक्स वन स्केयर प्लस वाई वन स्केयर। मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ पार्टिकल एट पी ऑफ मास एम वन अबाउट जेड एक्स विल बी इक्वल टू आई जेड इक्वल टू एम वन इंटू ओ पी स्केयर और आई जेड इक्वल टू एम वन इंटू ब्रैट के एक्स वन स्केयर प्लस वाई वन स्केयर ब्रैट क्लोज और आई जेड
इज इक्वल टू एम वन एक्स वन स्क्वायर प्लस एम वन वाई वन स्क्वायर बट मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट एक्स एक्सिस इज आई एक्स एम वन वाई वन स्क्वायर क्योंकि एक्स एक्स की डिस्टेंस है जी फ्रॉम पॉइंट पी वो वाई वन है। इसी तरह ही मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट वाई एक्सिस आई वाई इक्वल टू एम वन एक्स वन स्क्वायर यूजिंग दीज वैल्यूज using these values in equation 1 we get iz equal to iy plus ix iz equal to ix plus iy which is theorem of perpendicular axis this result also holds for planar lamina kyunki jehda point assi consider kita plane lamina da hi hai te ehi ki hai sade kol theorem of perpendicular axis di help naal assi एक नमेरिकल सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। इफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ए डिस्क अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू इट्स सेंटर एंड परपेंडिकुलर टू इट्स प्लेन इज हाफ एम आर स्क्वायर फाइंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट इट्स डायमीटर तो सानू गिवन है इतने मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट एक्सिस पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ द डिस्क परपेंडिकुलर टू इट्स प्लेन आई सी इक्वल टू हाफ एम आर स्क्वायर सिंस मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द डिस्क इज सेम फॉर ऑल डायमीटर क्योंकि जी डिस्क है वो डायमीटर के अबाउट सिमेट्रिकल होंगी है लैट आई डी इज मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द डिस्क अबाउट इट्स डायमीटर दैन अकॉर्डिंग टू थ्यूरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस आई जेड इक्वल टू आई एक्स प्लस आई बी इफ यू टेक टू म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायमीटर then ix equal to iy equal to id therefore ic equal to id plus id or ic equal to 2id or id equal to 1 by 2 into ic but ic equal to half mr square therefore ID equal to 1 by 2 into 1 by 2 into MR square or equal to 1 by 4 MR square which is the moment of inertia of the disk about its diameter. This is the next assi karan ja rahe theorem of parallel axis. Jehdi theorem of parallel axis hai sab to pehla main dass deya eh kise bhi body te अप्लाई हो सकती है किसी भी बॉडी की जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप फाइंड आउट करते हैं तो वो अप्लाई हो सकती है पर जिमें परपेंडिकुलर थ्योरम से थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस से वो सिर्फ प्लेन लैमिना पर ही अप्लाई होंगे सी पर ये वक्री गल है ये हर तरह की बॉडी पर अप्लाई हो सकती है इट स्टेट दैट मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ए बॉडी about any axis is equal to the sum of the moment of inertia of the body about a parallel axis passing through its center of mass and the product of its mass and the square of the distance between the two parallel axes Therefore, according to theorem of parallel axis, we can write IAB equal to ICM plus MD square, where ICM is moment of inertia of the body about the axis passing through the center of mass of the body. जेकर आप इस फिगर से देखिए ए बी इज एनी एक्स एंड सी इज सेंटर ऑफ मास ऑफ द बॉडी अनदर एक्स थ्रू सी एंड जेड अनदर एक्स सी एंड जेड इज पैरेलल टू द एक्स ए बी देयर फॉर मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द बॉडी अबाउट एक्स रोटेशन ए बी इज आई ए बी इक्वल टू आई सी एम प्लस एम डी स्क्वायर
where d is the perpendicular distance between the two parallel axes. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਥਿਊਰਮ ਆਫ ਪੈਰਲਲ ਐਕਸਿਸ ਹੈ ਉਹਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇੱਕ ਨਿਊਮੈਰੀਕਲ ਸੋਲਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਦੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਹੈ ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਆਫ ਏ ਥਿਨ ਰੋਡ ਅਬਾਊਟ ਐਨ ਐਕਸਿਸ ਪਾਸਿੰਗ ਥਰੂ ਇਟਸ ਸੈਂਟਰ ਐਂਡ ਪਰਪੈਂਡੀਕੂਲਰ ਟੂ ਇਟਸ ਲੈਂਥ ਇਜ 600 ਗ੍ਰਾਮ ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਸਕੇਅਰ ਇਫ ਲੈਂਥ ਆਫ ਦਾ ਰੋਡ ਇਜ 20 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਫਾਈਂਡ ਇਟਸ ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ about an axis passing through its one end. Solution here, moment of inertia of the route about an axis passing through its center and perpendicular to its length is I equal to 600 gram centimeter square. Length of the route capital L equal to 20 centimeter. The moment of inertia of the rigid body the moment of inertia of a rod about an axis passing through its center and perpendicular to its length is I equal to 1 by 12 ml square. From this we can find as m equal to 12i divided by l square. Using a value of I and L in this relation, that is 12 into 600 divided by 20 square, and on solving this we get 18 gram, that is the mass of the thin rod is 18 gram. Now the moment of inertia of the rod about an axis passing through its one end and perpendicular to its length is I subscript liya pa ithe end I end is equal to 1 by 3 ml square and putting the value of mass and length here mass capital M equal to 18 and length of the rod is 20. Therefore, using these values in this relation, that is a 1 by 3 into 18 into 20 square equal to 2400 gram centimeter square, which is the moment of inertia of the rod about an axis passing through its one end and perpendicular to its length. Recapitulation. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜੋ ਅੱਜ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰੀਕੈਪ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜਾ ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹਨੂੰ. ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ. ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਇਜ਼ ਅ ਕੁਆਂਟਿਟੀ ਵਿੱਚ ਪਲੇਸ ਸੇਮ ਰੋਲ ਇਨ ਰੋਟੇਸ਼ਨਲ ਮੋਸ਼ਨ ਐਜ ਮਾਸ ਡਜ ਇਨ ਲੀਨੀਅਰ ਮੋਸ਼ਨ. ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਆਫ ਏ ਬੋਡੀ ਮੇ ਬੀ ਡਿਫਾਈਂਡ ਐਜ ਸਮ ਆਫ ਦਾ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਆਫ ਦਾ ਮਾਸਜ ਆਫ ਦਾ ਕੰਸਟੀਟਿਊਂਟ ਪਾਰਟੀਕਲਸ ਐਂਡ ਸਕੇਅਰ ਆਫ ਦਾ ਪਰਪੈਂਡੀਕੁਲਰ ਡਿਸਟੈਂਸ ਫਰੋਮ ਦਾ ਐਕਸਿਸ ਆਫ ਰੋਟੇਸ਼ਨ. Radius of gyration is another term related to moment of inertia, and radius of gyration is defined as perpendicular distance from the axis of rotation at which if whole mass of the body is supposed to be concentrated, then its moment of inertia would be same as the moment of inertia of the body about that axis. Factors on which moment of inertia of a body depends. ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੋਡੀ ਦੀ ਕੋਈ ਫਿਕਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਗੀ, ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹ ਫੈਕਟਰ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਤੇ ਇਹ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੀ ਹੈ. ਪਹਿਲਾ ਫੈਕਟਰ ਹੈ ਮਾਸ ਆਫ ਦਾ ਬੋਡੀ. ਜਿੰਨਾ ਮਾਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਊਗਾ ਮੂਮੈਂਟ ਆਫ ਇਨਰਸ਼ੀਆ ਉਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਊਗੀ.
सेकंड शेप और साइज ऑफ द बॉडी, मास भावे सेम हो जो शेप चेंज होगी साइज चेंज हो गया तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी चेंज हो जाएगी। थर्ड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास इन द बॉडी, जेकर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास चेंज होगी तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी चेंज हो जाएगी। जो फ्लाई व्हील होंगे उसके मास है जो मोस्टली रिम से कंसनट्रेटड होंगे है, यह होंगे फॉर लार्ज मोमेंट ऑफ इनर्शिया। उस तो बाद जो फोर्थ फैक्टर है जिसे मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड करती है वह है पोजिशन ऑफ एक्स ऑफ रोटेशन और ओरिएंटेशन ऑफ द एक्स ऑफ रोटेशन। भावें किसी बॉडी का मास सेम रहे, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास सेम रहे, साइज सेम रहे, जेकर एक्स ऑफ रोटेशन चेंज होंगी है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी चेंज हो जाती है। जिस तरह रिंग की आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड आउट करिए, जे एक्स सेंटर चो पास करती है परपेंडिकुलर टू इट्स प्लेन तो वक्री होगी, जेकर वो डायमीटर चो पास करती है एक्स ऑफ रोटेशन तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया वक्री होगी। थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्स, थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्स है जी एक खास गल याद रखने वाली है, ये सिर्फ प्लेन लैमिना या प्लेनर बॉडी पर ही एप्लीकेबल है। इट स्टेट दैट मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ए प्लेन लैमिना अबाउट एन एक्सिस परपेंडिकुलर टू इट्स प्लेन इज इक्वल टू द सम ऑफ द मोमेंट्स ऑफ इनर्शिया ऑफ द लैमिना अबाउट एनी टू म्यूचुअली परपेंडिकुलर एक्सिस इन द प्लेन एंड इंटरसेक्टिंग ईच अदर एट द पॉइंट वेयर द परपेंडिकुलर एक्सिस पासेस थ्रू द लैमिना। नेक्स्ट थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस, जी थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस है यह किसी भी बॉडी पर एप्लीकेबल है, किसी भी साइज की बॉडी हो भी, कोई भी शेप हो भी, इतने ये कोई शर्त है नहीं कि प्लेनर लैमिना जिमें दूसरी थ्योरम से। थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस इट स्टेट दैट मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ए रिजिड बॉडी अबाउट एनी एक्सिस इज इक्वल टू इट्स मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट ए पैरेलल एक्सिस थ्रू इट्स सेंटर ऑफ मास प्लस द प्रोडक्ट ऑफ द मास ऑफ द बॉडी एंड द स्क्वायर ऑफ द परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन द टू पैरेलल एक्सिस। स्टूडेंट्स मैं उम्मीद है तुहानू अज दा लैक्चर चंगी तरह समझ आ गया होना है, तुसी इस लैक्चर नू बड़े ध्यान नाल सुनिया इसलिए तुहाडा सारयां दा बहुत बहुत धन्यवाद।